आज मैं बेंगलुरु आई प्लाटफॉर्म 65 को सार विषय किसी जाना कथा प्लाटफॉर्म 65 होटेल केमी कौन है सर कौन सर प्लाटफॉर्म 65 है आप रोचे ट्रेन नाम रोचे ट्रेन लोकेशन रोचे ये खाया ये भल ट्रेन सब खाया आसूँ खाया जाऊँचे सब ट्रेन सब किसी हो बेसिकली ये स्पेशल हो कुचिपुड़ी चिकेन बेलुली चिकेन और स्पेशल प्लाटफॉर्म 65 स्पेशल बिरयानी ये सब स्पेशल होता है। डेजर्ट रोचे रिच ब्राउन जार सब मैं भल भल स्पेशल रोचे भितर जाए सर आप जानकारी हाँ निश्चित निश्चित जाइए देखो आप रोचे ठीक है सर गाइस अभी आम भितर जाकि जानकारी नवा चलो नमस्कार नमस्कार ओडिशा वीडियो हो रहा है आप प्लाटफॉर्म विषय किसी जानना चाहूँ आप परिचय केमी होटेल केमी सब कौन चलते जानकारी दिखाँ सर निश्चित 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 भाव आपको कह कहीं आम गोटे ओडार गोटे ओडिया भाईचारा राज्यर आप बहुत भल लगे आप सहित मिसिकी आप मो ना हूँ राजेन्द्र सेठी प्लाटफॉर्म 65 जिम आमर प्लाटफॉर्म 65 ए जे आम प्लाटफॉर्म 65 प्रथम ब्रांच तार हूँ हैदराबाद टोटाल आमर प्लाटफॉर्म 65 8 ब्रांच अच्छी बेंगलोर यहाँ प्रथम फर्स्ट टाइम बेंगलोर बेंगलोर भी आहरी अदर आउटलेट भी बहुत भी ब्रांच खोलिया चेष्टा अच्छी आर नेक्स्ट भी चलती मार्थाली मजेस्टिक यहाँ बनारघाट रोड ये प्रथम फास्ट ओपनिंग होता जून मास 6 तारीख ओपनिंग होता आजिका दिन में 7 मास हो प्लाटफॉर्म 65 ये कहीं आमर प्लाटफॉर्म 65 प्रथम जो होटेल रेस्टोरेंट थी तार मथुरा ग्रांड हैदराबाद मथुरा ग्रांड अच्छी नाम से मथुरा ग्रांड प्रथम तार ब्रांच आज्ञा प्लाटफॉर्म प्रथम आम प्लाटफॉर्म था 65 ना प्रथम आम ना प्लाटफॉर्म 65 यही वजह से आम मेन ब्रांच जो अच्छी बनारघाटा आज्ञा सॉरी हैदराबाद कुकटपुर मेन ब्रांच जो अच्छी NH साइड NH प्लाटफॉर्म NH 65 नेशनल हाईवे 65 साइड रही है आम प्लाटफॉर्म 65 ना रही आ गोटे आम मैनेजिंग डायरेक्टर जी एम अच्छी प्लाटफॉर्म 65 मेन सिटी ये प्लाटफॉर्म 65 ओपन कर आज्ञा रेस्टोरेंट खोलिबार अच्छे तो से तार नाम प्लाटफॉर्म 65 आर भी आर प्लाटफॉर्म 65 मेन कहीं तार मेन थीम हूँ ट्रेन थीम रेस्टोरेंट अधिकांश पिला छोट पिला माने अधिक एंजॉय कर प्लाटफॉर्म 65 कहते मतलब छोट छुआ अधिकांश ट्रेन टॉय ट्रेन में आमर अधिकांश सब जाक फूड आर 3टी डिश अच्छी 3टी ये अच्छी चाइनीज अच्छी तंदूरी इंडियन 3टा तार डिपार्टमेंट अच्छी 3टा डिपार्टमेंट आर अधिकांश सॉरी साउथ इंडियन अच्छी आर अधिकांश मेन ब्रांच अधिकांश साउथ इंडियन अधिकांश बहुत बढ़िया चलती कहीं आर जेहेतु ब्रांच साउथ मतलब आंध्र आरंभ होर आंध्र आइटम बहुत आर भी अधिकांश फूड बहुत फूड आंध्रा स्टाइल भी हो खास करके यहाँ केवल ये फेमस जे टॉय ट्रेन पिला से खेलना ट्रेन में खाଇବା सर्व कर सब जगह फूड ट्रेन पिला ट्रेन में ही आसूँ आर गोटे ये नुआ थीम आर भी रेस्टोरेंट भी बहुत आगे डेभलप कर मिनिमम मात्र 2 वर्ष भितर आर ऑलरेडी 8टा ब्रांच हो गला आज भी आम प्लानिंग चलती अधिकांश नेक्स्ट प्लानिंग भी चलती विजयनगर में ऑलरेडी डिसेम्बर 5 को ओपन हम आज्ञा सर नेक्स्ट तापर करीमनगर अच्छी राजमुंडारी अच्छी आर नेक्स्ट भी प्लानिंग चलती भुवनेश्वर ओडिशा भी खोलिया मतलब एपर्यंत ये है तो भुवनेश्वर गोटे आर अधिकांश बड़ पेज भी दरकार एपर्यंत पेज भी मिले पेज जो मिले तो भुवनेश्वर भी खोलिया भी मिल आज्ञा सर स्पेशल डिश अंदर कौन अच्छी स्पेशल डिश आर स्पेशल डिश कहवाक गले आम अधिकांश आंध्र फूड आर तो सब जगह फूड आंध्रा स्टाइल बना स्पेशल फूड कहवाक गले जैसे कि जमीक साउथ इंडियन चिकेन आइटम कहले कुचिपुड़ी चिकेन आलामकोड़ी विंग्स आर बेलुली गार्लिक चिकेन रोस्ट बहुत आंध्रा स्टाइल पूरा पूरा आंध्रा स्टाइल खाइबा पूरा आंध्रा स्टाइल टेस्ट बहुत अच्छे अधिकांश आज्ञा
ସାର୍ ଆପଣଙ୍କ ଜାନକାରୀ କିଛି କୋଉଠୁ ଆଇଛ କୋଉଠି ନାହିଁ କେତେ ଦିନ ହେଲା କାମ କରୁଛ? ମୋର ବାସଭବନ ହେଉଛି ଓଡ଼ିଶା। ଆଜ୍ଞା ମୁଁ ଓଡ଼ିଶାରୁ ଆସିଛି। ମୋର ହେଇଗଲାଣି ଅଲରେଡ଼ି 1 ଇୟର୍ସ ହେଇଗଲାଣି। ପ୍ରଥମେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ହାଇଦ୍ରାବାଦ କୁକଟପଲ୍ଲୀରେ ଥିଲି ମେନ୍ ବ୍ରାଞ୍ଚରୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଁ କାମ କରୁଥିଲି। ମେନ୍ ବ୍ରାଞ୍ଚରୁ ମୋର ସେଠି 3 ମାସ ଅଲରେଡ଼ି କାମ କରିଥିଲି। 3 ମାସ ପରେ ଏଠି ବାଙ୍ଗାଲୋରକୁ ସିଫ୍ଟ ହେଇକି ଆସିଛି। ଏବେ ମୁଁ ଏଠି ଏବେ GM ଅଛି। ତ ଏଠିକାର ବି ବହୁତ ପରିବେଶ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, କ୍ଲାଇମେଟ୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ବାଙ୍ଗାଲୋର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସିଟି, ଗ୍ରୀନ୍ ସିଟି କୁହାଯାଏ ବାଙ୍ଗାଲୋରକୁ। ଏଠିକାର ଗେଷ୍ଟ ବି ବହୁତ ଭଲ ଗେଷ୍ଟ, ବହୁତ ଭଲ କଷ୍ଟମର ଆସୁଛନ୍ତି। ଏଠିକାର ପିଲାମାନେ ବି ବହୁତ ଏନ୍ଜୟ କରୁଛନ୍ତି 10 ଥିମ୍ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟରେ। ଆପଣ ବି ଆସିକି ଦେଖିପାରନ୍ତି କେମିତି କ'ଣ ଲାଗୁଛି, ଫୁଡ୍ ବି କେମିତି ଲାଗୁଛି, ଆପଣ ବି ଦେଖିବେ। ସିଓର ସାର୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। Friends out there, I'm going dance with them. Tonight, nothing is important, just shout the word.